तो भाई अंकल से हमारी मुलाकात हुई है यहाँ पर। अंकल हमारे सब्सक्राइबर भी हैं और प्लस में अंकल एक नया प्रोजेक्ट बना रहे हैं जो मैंने अभी आप लोगों को दिखाया था, वो आपको अंदर चल के विजिट कराते हैं। अच्छा, ये आ गया भाई घर कमेटी का साइन बोर्ड और बहुत सारे लोग बोल रहे थे कोई नंबर दे दें, तो ये 3 नंबर है, इस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं घर कमेटी के प्रोजेक्ट के लिए। तो अभी आपको ऊपर लेके चलते हैं। सबसे पहले आपको ऊपर से दिखाते हैं कैसा ऊपर का प्रोजेक्ट अंकल ने खुद स्टार्ट कराया है। भाई ये आ गया कमांडर पब्लिक स्कूल, कंप्लीट बिल्डिंग इसकी ये है। भाई ये आ गया कमांडर मेडिकल सेंटर। तो मैं आ रहा था हैदराबाद से, तो मैंने कहा आप लोगों को वापसी में एक रास्ता बताऊं कमांडर सिटी जाने का। अभी ये हाईवे सीधा चल रहा है और यहाँ से जो वो रास्ता है जहाँ से हम कमांडर सिटी से वापसी निकलते हैं ना, ये वो वाला रोड है। अब मैं यहाँ से थोड़ा सा रोंग जाऊंगा और सीधा इंशाल्लाह ताला कमांडर सिटी पहुंच जाऊंगा। ये देखें भाई, यहाँ से आपने कच्चे में रोंग उतारना है। इसकी निशानी ये है कि आपको ना वो सामने कमांडर सिटी का साइन बोर्ड नजर आ रहा है ना, उसके बाद ये जगह आती है। अभी हम यहाँ से रोंग जाएंगे और सीधा कमांडर सिटी। ये देखें भाई, यहाँ से हमने गुजरना है और ये वैसे हम वहाँ से आते हैं ना तो ये हमें बड़ा दूर लगता है, लेकिन जब आप यहाँ से हाईवे से उतर के ऐसे आते हैं कमांडर सिटी तो ऐसा लगता है जैसे फौरन से हम कमांडर सिटी आ गए। ये देखें, अभी आगे से गाड़ी आ रही है। भाई कराची से आते हुए तो बहुत दूर लगता है कमांडर सिटी, हैदराबाद से आते हुए तो आपको बस जस्ट 1 मिनट लगा है हाईवे से उतरते ही डायरेक्ट कमांडर सिटी पहुँचने में। ये देखें भाई, हम आ गए कमांडर सिटी, क्या ही बात है। अभी चलते हैं अंदर और अंदर चल के आज के व्लॉग में आपको बहुत सारे सवालों के जवाब देने, तो अंदर चल के आप लोगों को वो जगह भी विजिट कराते हैं और कंप्लीट कमांडर सिटी का जो है ना टूर कराते हैं आज। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो आज के व्लॉग में आपको वेलकम करते हैं और आज का व्लॉग स्टार्ट हो गया है आते ही कमांडर सिटी में। और अभी मैं जस्ट हेड ऑफिस के बिल्कुल सामने खड़ा हूँ और यहाँ पर आपको पता है कि बच्चों के लिए एक बड़ा प्यारी जगह है। यहाँ पर झूले वूले लगे हुए हैं और ये पार्क है जहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं, क्रिकेट चल रहे हैं। तो आज के व्लॉग में इंशाल्लाह ताला आपको कंप्लीट डिटेल देंगे कमांडर सिटी की। और अभी आगे चलेंगे, सबसे पहले आप लोगों को विजिट कराएंगे यहाँ का स्कूल और फिर इसी तरह जो है ना फार्म हाउस का मुझे बोला गया था, कमेंट्स आए थे कि साजिद भाई फार्म हाउस विजिट करा दें, हॉस्पिटल का निज़ाम बता दें कैसा है। तो आप लोगों को ये इंशाल्लाह ताला सारी कंप्लीट डिटेल आज के व्लॉग में मिलने वाली है। तो अभी जल्दी से चलते हैं और आपको स्टार्ट करते हैं विजिट कराना। यहाँ पर जो है ना वो मैच चल रहा है। जब मैच चल रहा है तो यहाँ पर बैट नहीं है, वरना एक बॉल खेलता है यार। यहाँ पर बच्चे एंजॉय कर रहे हैं भाई, झूले वूले। हाँ भाई बच्चों, मज़ा आ रहा है? अंकल सही भाई। कहाँ से आए हो? हम हैदराबाद से आए थे। हैदराबाद से आए थे स्पेशल घूमने के लिए कमांडर सिटी? कैसा लगा आप लोगों को? बहुत अच्छा। तो घर लेने का इरादा है यहाँ पे? नहीं है, ले लिया, अभी तो किराए पे लिया है, मॉल देखने के लिए, माहौल देख लिया, अभी अपना लेने का इरादा है। अरे माशाल्लाह, क्या किराए पे मिला? अभी वो पापा को पता है। अच्छा, आगे जाके फ्लैट लिया या घर लिया ज़मीन का? वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो आप? आपको पहचान लिया। क्या ले? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताओ ठीक हो? और बेटा आप कैसी हो? ठीक हो? आपके ब्लॉग हम रोजाना देखते हैं। थैंक यू बेटा, जज़ाकल्लाह। और ये बताओ कि कमांडर सिटी बाकी पसंद आया या खाली दिल रखने के लिए बोल रहे हो? नहीं, बहुत अच्छा है माशाल्लाह से, है ना? रहने के लिए सुकून है यहाँ पर। हाँ, बच्चे यहाँ दिन भर यहाँ पर खेले, सुकून से खेलो, एंजॉय करो रात तक। और तुम्हारे लिए तो एक सबसे बड़ी सहूलत पता है क्या है? सामने फुटबॉल ग्राउंड भी है। वो वहाँ वो है। हाँ, वहाँ पे भी तुम छोड़ते हैं हमें। हाँ, वहाँ पे भी तुम जाओ, फुटबॉल खेलो। पीछे स्विमिंग पूल भी है फुटबॉल। हाँ, तो चलो एंजॉय करो। पापा क्या काम करते हैं? हमारा अपना कॉटेज फार्म है। अच्छा, कहाँ पर है? ये हैदराबाद में। ओह, मतलब तुम लोग तो फिर सुकून से रहोगे, कोई टेंशन नहीं है। यहाँ अंदर मुर्गी की शॉप खोलो, वो भी अच्छी चलेगी। नहीं, मुर्गी वो वाली नहीं है, हाँ। अंडों वाली है। अच्छा, अंडों वाली है? जी। क्या बात है, कमांडर सिटी में अंडे सप्लाई करो भाई भरपूर तरीके से। चलो अपना ख्याल रखो, फिर मिलते हैं बेटा, अल्लाह हाफिज़। तो भाई ये बच्चे जो है ना ये अपने सब्सक्राइबर हैं। तो अभी आगे चलते हैं, आपको स्कूल वगैरह भी विजिट कराते हैं और मज़ीद जगह दिखाते हैं। भाई ये आ गया कमांडर पब्लिक स्कूल, कंप्लीट बिल्डिंग इसकी ये है। और मैं और अहमद यहाँ पर आए थे, लेकिन हम लोग आए हैं लेट, तो स्कूल तो बंद है, रिसेप्शन पे भी कोई नहीं है। वरना मेरा आज इरादा था कि आप लोगों को सारी डिटेल लेके दूँ। यहाँ पर इनका प्ले एरिया बना हुआ है, ये देखें आप कितना ज़बरदस्त बना हुआ है। और वो सामने फुटबॉल ग्राउंड बना हुआ है। ये आ गया इनका रिसेप्शन और कैश काउंटर जहाँ पर फ़ीस वगैरह जमा होती है। इनकी टाइमिंग ये है भाई, सुबह 8:30 से दोपहर 2 बजे की टाइमिंग है। और हम लोग आए हैं 2:30 बजे, आधा घंटा लेट हो गए ट्रैफिक की वजह से। और ये अभी बंद है, वरना तो मैं आपको अंदर लेके चलता और कंप्लीट डिटेल लेता यहाँ से। लेकिन मैंने यहाँ के बच्चों से पूछा है कि यहाँ के फ़ीस वगैरह के मामला, तो यहाँ पर ये है कि जो बेवा ख़वातीन हैं उन लोगों के लिए, उनके बच्चों के लिए यहाँ पर फ्री है। उन लोगों को जो है ना फ़ीस वगैरह नहीं देनी। और बाकी जो है ना उनकी जो फ़ीस वगैरह है
वो मुझे अभी ख़ास कंफर्म नहीं है, लेकिन एक फैमिली थी, उनसे मैंने पूछा, वो कह लेंगे कि हम लोग तो फ़ीस नहीं देते, क्योंकि वो बेवा आंटी थी, उनके 2 बच्चे पढ़ रहे हैं यहाँ पर। और इसके अलावा जो है आप ये देख सकते हैं, ये इसका एंट्रेंस है अंदर जाने का। ये आ गई पूरी बिल्डिंग, क्लासरूम वगैरह आगे ये। अब चलते हैं हम आगे और आपको आगे वाला इलाका दिखाते हैं। अभी हम आपको लेके चल रहे हैं आज़ादी चौक की तरफ। वहाँ का कमेंट्स आया था कि साजिद भाई आज़ादी चौक से आगे क्या बन रहा है, तो भाई आज़ादी चौक से आगे जो है ना, वो उन्होंने नाम ही रखा है आज़ादी चौक। आगे आज़ादी है, आगे आप जो दिल चाहे बनाएं या ना बनाएं, वो आपको आगे आज़ादी है हर चीज़ की। तो अभी आपको मैं दिखा देता हूँ वहाँ जाके। और इसके अलावा जो है ना, लो कॉस्ट के बहुत कमेंट्स आते हैं कि यार लो कॉस्ट अंदर से दिखाएं, तो भाई मैं अंदर से पहले भी दिखा चुका हूँ आप लोगों को। 2 बेड DD भी दिखा चुका हूँ, और इसके अलावा जो है मैंने आप लोगों को उसका जो छोटा वाला घर था वो भी दिखा दिया। तो आज आप लोगों को दोबारा से विजिट करा देते हैं भाई। तो भाई ये हम इंटर हो चुके हैं लो कॉस्ट वाले प्रोजेक्ट में, जहाँ पर लोग आपको नज़र आ रहे हैं, विजिट करने वाले, घूमने वाले, काम वाले। तो मुसलसल ये यहाँ पर जो है ना वो काम चलता रहता है। इस तरफ जो है वो होटल है, और इस तरफ आगे जो है ये न्यू बन रहे हैं, और ये है पुराना प्रोजेक्ट जो लो कॉस्ट का फर्स्ट वाला प्रोजेक्ट था, ये वो है। ये ऑलमोस्ट मैंने आपको पहले भी बताया कि सब जो है वो सेल आउट हो चुका है, और ज़्यादातर में फैमिलीज रह रही हैं। इसके बाद वाला प्रोजेक्ट है वो है घर कमेटी का, जिसकी 30,000 रुपये मंथली इंस्टॉलमेंट है, और वो मेरे ख्याल से 38-40 लाख रुपए या 50 लाख रुपए के राउंड अबाउट पड़ता है कंप्लीट। मैंने डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करी भी थी, तो उसका जो है ना मैं आपको विजिट कराता हूँ, वो भी देख लें। भाई ये वाले तो सारे बिक गए हैं, क्योंकि इसके जो फ्रंट में ना कमर्शियल की दीवार है, तो इनकी गली बहुत अच्छी है, तो ये तो सारे बिक गए, इधर तो कोई भी नहीं है। अब आपको लेके चलते हैं वो सामने वाली जगह पर। वहाँ पर भी मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि शुरू के बिक गए। ये मैंने आपको अपने ब्लॉग में विजिट भी कराया है अंदर से कंप्लीट। अब आगे कोई खुला होता है तो वो आपको विजिट कराता हूँ। चेक करो अहमद, खुला हुआ है। आप देखें, मैंने लास्ट जो व्लॉग बनाया था उसमें मैंने वो पीछे वाला विजिट कराया था, आज उसमें भी ताला लगा हुआ है, वो भी सेल आउट हो चुका है। जो यहाँ पर सेल होते रहते हैं ना, उसमें लोग आके अपना ताला लगा देते हैं, और ये तकरीबन लाइन पूरी सेल हो गई है। ये सिर्फ इसका मेन गेट खुला हुआ है, अंदर वाले कमरे लोग हैं, और ये इसका छत पे जाने का रास्ता है। इसके फ्रंट पे मेरे ख्याल से ये कोई पार्क वगैरह है, या तो हो सकता है ये भी कमर्शियल हो, ये कंफर्म नहीं है अभी। अब आपको लेके चलते हैं आगे घर कमेटी वाला प्रोजेक्ट दिखाने के लिए। अहमद आइए, नीचे आइए। अच्छा, ये आ गया भाई घर कमेटी का साइन बोर्ड, और बहुत सारे लोग बोल रहे थे कोई नंबर दे दें, तो ये 3 नंबर है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं घर कमेटी के प्रोजेक्ट के लिए। ये देखें भाई, ये तीनों नंबर है। ये आपको मैं वीडियो यहाँ पे रोक रहा हूँ, आप पिक्चर ले सकते हैं। तो अभी चलते हैं, आपको आगे चल के विजिट कराते हैं। ऑलरेडी आपको पता है कि मैं तो यहाँ का प्रॉपर्टी डीलर हूँ नहीं, जो मैं आप लोगों को फ़ौरन रेट बताता, लेकिन मैंने मालूम किया जहाँ से जो भी, वो आप लोगों के साथ सारी डिटेल शेयर कर देता हूँ। घर कमेटी का ये जो है ना, ये पहली वाली स्ट्रीट है, और ये वाली यहाँ से लेके ना, अभी मैं आपको दिखाता हूँ आगे तक, अंदर तक जो है ना, ये सारी सेल आउट हो चुकी है, और सब में फैमिलियाँ हैं। अब जो आगे बन रही हैं वो ये हैं। अब आगे ये वाली एक लाइन बन रही है, एक उससे आगे बन रही है, एक उससे आगे बन रही है, और फिर उससे आगे भी एक बनेगी। अभी आपको मैं इसमें लेके चलता हूँ। तो ये वाली दोनों लाइनें जो है ना सेल आउट हो चुकी हैं। ये सामने पार्क बना हुआ है। अब मैं आपको लेके चल रहा हूँ, उनकी एक दूसरी स्ट्रीट है जो बन रही है, ये दिखाते हैं आपको। ये देखें, अब यहाँ पर आपको एक सबसे बड़ी सहूलत ये है कि आप अगर ये वाला पोर्शन ख़रीदते हैं ना, जैसे आपने नीचे का घर ले लिया और आप इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं इस टाइप की, तो आप ऊपर भी बना सकते हैं। ये देखें, अभी आपको चल के दिखाते हैं। ये देखें, इन्होंने ऊपर भी रूम बना दिया, ठीक है, और नीचे भी इन्होंने कंप्लीट जो है ना उसको चेंज ही कर दिया। इतना अच्छा लग रहा है। ये इन्होंने बाहर पौधे वौधे भी लगा दिए हैं। अच्छा, यहाँ पर जो है ना अभी फैमिलीज़ नहीं है, ये सारा बन रहा है। अब आपको ये बड़ा वाला दिखाते हैं अंदर चल के। ये देखें भाई, इसके अंदर आप आते हैं ना, तो ये आ जाता है इसका सहन। यहाँ से सीढ़ी जाएगी ऊपर अगर आप लगाना चाहेंगे तो, नहीं तो ये आ गया इसका किचन। आप देखें, अच्छा खासा बड़ा किचन है, और ये आ गया वॉशरूम। इनका वॉशरूम भी बड़ा है। अच्छा, एक कमरा ये वाला आ गया, और इसी तरह एक रूम ये आ गया। अब इस रूम के अंदर डक भी है, ये देखें, ऐसे वेंटिलेशन के लिए अच्छी जगह बनी हुई है, और एक बड़ी विंडो ये बनी हुई है। ये सामने वाले भी सेम एज इट इज़ बने हुए हैं। आप देख रहे हैं वहाँ सीढ़ी लगी हुई है, इसी तरह यहाँ पे सीढ़ी लग जाएगी। अस्सलाम वालेकुम गाइस,
गाइस, घर कमेटी प्रोजेक्ट में आपको वेलकम करते हैं और आपके साथ आज शेयर कर रहे हैं हम घर कमेटी प्रोजेक्ट की कंप्लीट डिटेल। तो अभी आपको सारा विजिट कराते हैं और आप देखें इस लाइन में आपको सिर्फ और सिर्फ घर नज़र आएंगे और ये घर सिर्फ आपको इस लाइन में नज़र नहीं आएंगे, मेरे पीछे बैक टू बैक भी ये सारे घर बन रहे हैं। इसी तरह अगर हम फ्रंट पे देखें तो फ्रंट पे भी सारे घर बन रहे हैं। इस तरफ जो है वो कंप्लीट पार्क की जगह बन चुकी है और उसके सामने भी लो कॉस्ट का प्रोजेक्ट बन रहा है। तो सबसे पहले मेन चीज़ ये है कि आप लोगों को आज लेके चलते हैं आज़ादी चौक, वो भी दिखाते हैं कि आज़ादी चौक की तरफ क्या कुछ बन रहा है। और बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि साजिद भाई घर कमेटी प्रोजेक्ट दिखाएं कितना बन चुका है, तो आप ये देखेंगे ये कितना सारा बन चुका है भाई और अभी मज़ीद बन रहा है। तो भाई अंकल से हमारी मुलाकात हुई है, यहाँ पर अंकल हमारे सब्सक्राइबर भी हैं और प्लस में अंकल एक नया प्रोजेक्ट बना रहे हैं जो मैंने अभी आप लोगों को दिखाया था, वो आपको अंदर चल के विजिट कराते हैं। आपने बाहर से उनकी पहले मैंने बाहर से विजिट आप अंदर से बुलाए इत्तेफाकन आप आगे तो फिर आप अंदर से भी विजिट करते हैं। भाई अंकल जो है ना वो हमारी काफ़ी वीडियोस देखते हैं और उसके बाद अंकल ने अभी यहाँ पर प्रॉपर्टी परचेज़ की है। माशाल्लाह मैंने आपको भी बताया ना कि बहुत प्यारा लग रहा है। ये ग्राउंड+1 तो हो गया ना, तो एक ग्राउंड+1 हो गया, एक बेहतरीन यूनिट बन गया। मतलब आपके अपने माइंड के मुताबिक जैसा आइडियल घर आप चाहते हैं वैसा इसको बना सकते हैं। अभी आपको लेके चलते हैं अंदर और अंदर से विजिट कराते हैं। ओहो अल्लाह रहम करे। तो कराची में कहाँ रह रहे थे आप? ये जी नर्सरी के साथ ये चनेसर गोट है। अच्छा, वहाँ रह रहे थे। तो यहाँ पर अभी कितना टाइम हो गया आपको आए हुए? तकरीबन 6-7 माह हो गए। 6-7 माह हो गए, ज़बरदस्त। तो अभी आपको लेके चलते हैं अंदर और अंकल का घर जो है ना वो अंदर से भी विजिट कराते हैं। तो अभी आपको ऊपर लेके चलते हैं। सबसे पहले आपको ऊपर से दिखाते हैं कि कैसा ऊपर का प्रोजेक्ट अंकल ने खुद स्टार्ट कराया है। इसमें कोई कमांडर सिटी के किसी भी मतलब इंजीनियर्स की इन्वॉल्वमेंट नहीं है, जैसे अंकल ने बोला वैसे बना रही है। ये देखें ऊपर ये सहनुमा जगह आ गई, ये डक आ गई जो आपने सब छतों की देखी होगी। इसको अंकल ने कर दिया कवर, पैक कर दिया। इसके बाद जो है ना ये आ गई विंडो, ये आ गया दरवाज़ा। यहाँ से हम अंदर एंटर होते हैं तो एक रूम ये आ जाता है और इसके साथ ये जगह है और ये आ गया बड़ा सा वॉशरूम। ये वॉशरूम किचन वाली जगह पे वॉशरूम बना दिया इन्होंने। ये मेरे ख्याल से वॉशरूम ही बना रहे हैं। हाँ, बड़ा रूम बनाया अंकल ने, एक वीआईपी। अच्छा काम कराया यार। और बाहर सैन बनाया है छोटा सा। तो इसके 3 रूम हो गए उस तरह से देखा जाए ना, तो ये 3 रूम का घर हो गया। तो अब आपको लेके चलते हैं नीचे और अंकल की जुबानी बताते हैं कि इस पर कितना खर्चा आ रहा है और इनके माइंड में कैसे आया तो इन्होंने ये काम शुरू कराया। अच्छा ये बताएं कि सबसे पहले कि ये डील कितने में हुई आपकी, आपने कितने में कर लिया? टोटल 10 लाख में हुआ है। ठीक है, 10 लाख में 2 लाख सीढ़ी के हैं और 1 लाख 6 लाख कमरे के हैं और एक साथ एक बाथरूम है। ठीक है, मतलब एक वॉशरूम, एक कमरा, एक सीढ़ी, 10 लाख रुपए में आपने डन किया है। और ये नीचे वाला अपने घर कितने का लिया था? ये घर टोटल 35.5 लाख में। 35.5 लाख का पड़ गया, मतलब कि 45.5 लाख रुपए में आपकी मर्जी का घर तैयार हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से ज़बरदस्त। 45.5 लाख रुपए में अंकल ने ये घर फाइनल तैयार कर देना है। अच्छा फिनिशिंग के साथ होगा इसमें? फिनिशिंग के साथ अंदर टाइल्स, मार्बल, वॉशरूम वगैरह हर चीज़ फाइनल। मैंने बाहर भी लगवाई है जी बाहर। अच्छा बाहर का भी आपने यहाँ पे भी लगेंगी ना? ये टाइल्स सारी लगवाई है। अच्छा ज़बरदस्त। एक हाँ वो देखिए जो उसमें ये सफाई और बाकी सही। नहीं माशाल्लाह ज़बरदस्त बनवा दिया आपने। सफाई बाकी और सारी फिनिशिंग के साथ नहीं, लगा हर चीज बेहतरीन कलर वलर होगा। कलर। और ये कितना टाइम में दे देंगे आपको बना के? सर ये कंपनी का काम है, कंपनी मैंने कॉन्ट्रैक्ट दिया है। अच्छा ये कंपनी कमांडर सिटी की है? कमांडर सिटी का ये मैंने उनको कॉन्ट्रैक्ट दिया है। अच्छा आपने उनको डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, ठेका कर दिया उनके साथ ठेका कर दिया। कि आप मुझे ये रेडी करके दे दें, मैं आपको इतने पैसे दे दूंगा। तो ये कितना टाइम इन्होंने मांगा आपसे? इन्होंने तो चंद दिन मांगे थे, अभी तीसरा महीना है। देख लें भाई माशाल्लाह से, मांगे तो चंद दिन थे लेकिन 3 महीने में ये अंकल को माशाल्लाह वो कंपनी काम है जी, अपनी मर्जी से कर रहे हैं। हाँ ये तो है। नहीं इंशाल्लाह ताला अच्छा कर रहे हैं जी, माशाल्लाह। काम अच्छा हो रहा है, तसल्ली वाला काम हो रहा है। तो इंशाल्लाह ताला जिस दिन ये फाइनल हो जाएगा ना, इसकी फाइनल लुक भी आपको मैं दोबारा आगे यहाँ पे दिखाऊंगा और इंशाल्लाह ताला फिर हम अंकल के पास आके चाय भी पियेंगे, क्योंकि अभी इनकी फैमिली भी यहाँ पर नहीं है, फैमिली सारी कराची में है। तो अंकल खुद यहाँ पे, आप अकेले यहाँ रह रहे हैं तो खाने पीने का कैसे करते हैं? सर जी कोई ये अपना ये साथ होटल है, अच्छा होटल में जाता हूं। तो आप मेरा नंबर रखिएगा। एक टाइम फ्री रेस्टोरेंट में जाता हूं। अच्छा उस दिन मैंने फ्री रेस्टोरेंट पे खाना खाया, बहुत आला क्लास आला किस्म का जी, आला किस्म मटर पुलाव बने हुए थे ना जब हम खाए हमने। शाम साथ ही होटल है जी। नाश्ता में खुद अपना बना लेता हूं। बाकी आप मेरा नंबर रखें, आपको कराची से कोई चीज चाहिए हो मैं आता रहता हूँ, मैं आपके लिए स्पेशल लेता हूँ, कोई टेंशन वाली बात नहीं नहीं। इंशाल्लाह बदलेगी आपसे। तो इंशाल्लाह ताला अंकल का जो है ना वो घर फाइनल जब होगा तब भी हम आपको विजिट कराएंगे। ये अभी खाली है अंदर? जी अंदर ये अभी खाली है या सेट किया हुआ है सामान? नहीं खाली है, खाली है एक। बस ऐसे अब बुकी दो रखा हुआ है। अच्छा ये लॉक हुए हैं, असल में अंकल अभी गए हुए थे। अच्छा ये माशाल्लाह से किचन है अंकल का, ये देखें भाई। अच्छा ये फाइनल देखें आप, सारा माशाल्लाह से कैबिनेट वगैरह लग गए हैं यहाँ पर और खूबसूरत कलर के कैबिनेट लगवाएं और चूल्हा वूल्हा भी ऐसे सेट हो गया। सबसे मेन चीज़ ये है कि विंडो बहुत प्यारी है जिससे बाहर का व्यू बड़ा प्यारा आता है।
माशाल्लाह से देख रहे हैं आप, कैबिनेट वगैरह, दरवाजे वगैरह कैसी वीआईपी लगी हैं। अंकल ने पूरा सेट किया हुआ है माशाल्लाह से। बाकी तो ये टेम्परेरी है। अच्छा, अभी तो असल में सेटिंग नहीं हुई हुई ना, क्योंकि घर वाले आएंगे तो फिर प्रॉपर सेट होगा। मैं अकेले अभी बिल्कुल अभी सामान वामान ऐसे ही रखा हुआ है अंकल ने। ये एक छोटा रूम है और वो पीछे बालकनी आ गई, जैसे ऊपर आती है ना वॉशिंग एरिया आ जाता है ये ऊपर भी सेम एज इट इज ऐसी जगह आ गई जो मैंने आपको अभी ऊपर से दिखाई थी। ऊपर से मैंने वो थोड़ा सा वो जैक वगैरह लगा दी। जी अच्छी स्पेस है, ये भी एक काफ़ी अच्छा यूटिलाइज हो सकता है इस स्पेस का। तो भाई अंकल जो है ना वो मेरे सब्सक्राइबर हैं और अंकल ने काफ़ी फोर्स किया कि आज ज़बरदस्ती चाय की जो है ना वो दावत दे दी। तो मैंने कहा जब आपके पास इंशाल्लाह ताला फैमिली शिफ्ट हो जाएगी ना यहाँ पर, तो फिर आपसे इंशाल्लाह ताला हम चाय वाय भी पियेंगे, सारे मामला चलेंगे। सामने ग्रेव यार्ड है, ग्रेव यार्ड के बिल्कुल बराबर में यूनिवर्सिटी बन रही है। वहाँ मैं जा नहीं सकता कि कच्चा रास्ता है, वरना आपको चल के वो भी दिखाता। लेकिन अभी यूनिवर्सिटी की ना वहाँ पर जगह इन्होंने डिसाइड करी है, काम शुरू नहीं हुआ। एक भाई का कमेंट्स आया था कि यूनिवर्सिटी की अपडेट दें, तो भाई यूनिवर्सिटी जो है ना ये सामने ग्रेव यार्ड के बिल्कुल बराबर में है। ये आ गया ग्रेव यार्ड का गेट और इसके बराबर में भाई ये देखें आप, घर कमेटी का ये प्रोजेक्ट भी ऑलमोस्ट फाइनल हो चुका है और बच्चे रह रहे हैं अंदर, बाहर हो रहे हैं घरों के। देखें अच्छा, ये जो घर फाइनल हो चुके हैं ना, इनमें आपको नज़र आ रहा होगा कि प्लांट्स नहीं लगे हुए। वो इसलिए क्योंकि जब यहाँ पर फैमिलीज़ आ जाएंगी ना, तो कमांडर सिटी वाले आपको यहाँ पे प्लांट्स का सिस्टम पूरा लगा देंगे, एक से एक फ्लावर भी यहाँ पे ऐड कर देंगे। और इसी तरह ये जो घर कमेटी वाला घर है ना, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि साजिद भाई घर कमेटी वाला घर आप सही पैसे बताएं, कोई बोल रहा है 60 लाख, कोई बोल रहा है 55 लाख। तो नहीं भाई, ये सारी गलत फहमी है आपकी। घर कमेटी वाले जितने भी घर हैं, इनकी टोटल जो पेमेंट है ना, टोटल कॉस्ट जो है वो 35.5 लाख रुपए है। 35.5 लाख के अलावा अगर आप इसके ऊपर कोई काम वाम कराना चाहें तो उसके पैसे आपने एडिशनल देने हैं। जैसे अभी मैंने आपको अंकल का घर दिखाया, तो अंकल ने 35.5 लाख का ये घर लिया था। 10 लाख रुपए में कमांडर सिटी वालों इंजीनियर है ना, इनकी एक कंपनी है जो कंस्ट्रक्शन का काम करती है, उन्हीं से कांटेक्ट करके ना अंकल ने 10 लाख रुपए में डन करके ऊपर का घर भी बनवाना शुरू कर दिया। तो टोटल अंकल को पड़ गया 45,50,000 में ओनली। तो इसकी टोटल जो अमाउंट है वो 35.5 लाख रुपए इस घर की कॉस्ट है। जो आपने इसकी डाउन पेमेंट मेरे ख्याल से 10 लाख रुपए है, बोल के पता नहीं 15 लाख रुपए इतनी है, वो मैं इंशाल्लाह ताला मालूमात ले लूँगा। बाकी आपको 30,000 रुपये महीना पे करना है। ये देखें, ये सारे सेल आउट हो चुके हैं, ये जितने भी हैं ना ये सब सेल आउट हो चुके हैं। इसी तरह ये सारे आपको नज़र आ रहे होंगे सेल आउट हुए में, और फैमिलियाँ रह रही हैं इनके अंदर। अच्छा, जिनके अंदर फैमिलियाँ शिफ्ट हो जाती हैं ना, वहाँ पर ये प्लांट्स लगा देते हैं। अभी ये आगे सामने जो है ना आज़ादी चौक आ गया है, और आपको नज़र आ रहा होगा आज़ादी चौक से आगे ये पहाड़ आपको नज़र आ रहा होगा। ये देखें, ये जो पहाड़ वाली जगह है ना, इस जगह को कमांडर साहब ने परचेज़ नहीं कर सके, क्योंकि ये किसी का एक नॉर्मल बंदे का, रैंडमी बंदे ने ये सेल नहीं करा। ये एक प्राइवेट प्रॉपर्टी है पहाड़ वाली, ये कमांडर साहब को नहीं मिल सकी, वरना कमांडर साहब अगर ये भी ले लेते तो मज़ीद यहाँ पर अच्छी चीज़ें और ऐड होती। तो ये घर कमेटी वाला जो प्रोजेक्ट है अभी सिर्फ और सिर्फ आज़ादी चौक तक है, इससे आगे नहीं है भाई। ये आ गया आज़ादी चौक, और आज़ादी चौक तक आपको ये प्रोजेक्ट मिल रहा है, इससे आगे अभी ये प्रोजेक्ट नहीं बन रहा। वो सामने आपको एक गेट नज़र आ रहा है, इस गेट के उस तरफ जो है ना, वो आपको पता है कमांडर सिटी में क्या बनने जा रहा है। आज आपको आपका भाई बताएगा वहाँ पे क्या बनने जा रहा है। ये आपको गेट नज़र आ रहा है ना, इस गेट से अगर आप पीछे इस तरफ जाएंगे ना, तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी कमांडर सिटी वाले जो है ना वो झील बना रहे हैं, जो आने वाले टाइम में उस पर काम शुरू हो जाएगा। जब वो झील बन जाएगी तो इंशाल्लाह ताला आपको वहाँ पे चल के भी विजिट कराएंगे। तो कमांडर सिटी में बहुत बड़ी झील बनने जा रही है भाई एक। और इसी तरह जो है ना, हम अगर देखेंगे तो ये पीछे सारा ये घर कमेटी वाला प्रोजेक्ट है वहाँ तक, और इसी दीवार के साथ अगर हम पीछे ग्रेव यार्ड तक चले जाएंगे तो उस तरफ जाके यूनिवर्सिटी बन रही है। बाकी ये पहाड़ जो है ये कमांडर सिटी में नहीं आता, ये किसी और की प्रॉपर्टी है। आपको दीवार नज़र आ रही होगी यहाँ पर। इधर क्या बनेगा कुछ नहीं पता। झील का रास्ता यहाँ से जाएगा, इस वाले गेट से अंदर आपको जाना है। अभी आपको लेके चलते हैं इस प्रोजेक्ट की तरफ। तो ये आ गया भाई कमेटी, घर कमेटी वाला प्रोजेक्ट, और उसके सामने वाला कमर्शियल। और इस कमर्शियल में देख लें आप कैसा काम चल रहा है, लोगों का रश देखें आप। अभी आपको लेके चलते हैं बाकी फ्रंट वाले साइड पर, वो आपको चल के ज़रा बाहर से दिखाते हैं। तो ये वाला जो प्रोजेक्ट है ये फर्स्ट वाला प्रोजेक्ट है, ये तो सारा सेल हो चुका है। यहाँ पर आना तो आपको बेकार है। घर कमेटी के कुछ घर बाकी हैं, अगर वहाँ पर आप लोग लेना चाहें तो बात बन सकती है। और ये पीछे नए घर बन रहे हैं यहाँ पर। तो आप ये देखें कि 35 लाख रुपए में बेस्ट ऑप्शन है। अगर जिन लोगों का शहर में कोई काम नहीं है वो बआसानी यहाँ पर रह सकते हैं। अंकल को यहाँ पर 6 महीने हो गए रहते हुए, और अंकल ने 6 महीने में यहाँ पर एक काम वाम शुरू कराया हुआ है और यहाँ पर ही टाइम गुजार रहे हैं। और 6 महीने से अंकल ने अभी तक बिजली का बिल नहीं दिया, क्योंकि अंकल का बिल आता ही टोटल 60-70 यूनिट है। क्योंकि अकेला बंदा अंकल रह रहा है तो उनका इतना बिल नहीं आता।
तो इसी तरह जो है ना अंकल बता रहे थे कि यहाँ का जो मेंटेनेंस है ना, मेंटेनेंस में क्या आता है कि आपके जितने प्लांट्स लगे हुए हैं इनकी केयर होगी, इनकी जो है ना देखभाल हुआ करेगी, और प्लस जो आपके यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड सिस्टम है वो, और प्लस यहाँ की सफाई, और ये सारी चीज़ें उसमें इंक्लूड हैं 3,000 रुपये में। और इसके अलावा जो है यहाँ पर एक्सपेंस क्या है, कुछ भी नहीं है। गैस का सिलेंडर आपको ख़रीदना है, वो आपका 3,000-3,500 रुपये में जब आपका ख़त्म हो जाए आप कॉल करें तो वो यहाँ आ जाता है, नहीं तो खुद जाके ले आए, फ्री रेस्टोरेंट के बराबर में उनकी दुकान है, वहाँ से मिल जाता है। और इसके अलावा यहाँ पर कोई रोला नहीं है भाई, आओ सुकून से रहो। जिन लोगों को सुकून की तलाश है और जिनका शहर से दिल भर गया है, शहर में जाने को दिल नहीं करता, वो कमांडर सिटी में आके रह लें बस भाई। तो अभी आपको लेके चलते हैं भाई, वहाँ से पानी की बोतल लेते हैं, और ये सारे फ्लैट बन रहे हैं। और इसी तरह आपको जो है ना कमांडर सिटी में एक मेन चीज़ बतानी थी, वो ये बतानी थी कि यहाँ पर कमांडर सिटी में इस टाइम 1 से 2 मेरे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो घर सेल करना चाह रहे हैं। तो अगर आप लोग कहते हैं तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट करें, कमेंट्स करें, मैं इंशाल्लाह ताला आपकी उनसे बात करवा दूंगा, तो आप उनका घर भी यहाँ पर ले सकते हैं। आइसक्रीम बच्ची मैं भी दूर जाके खा लेती हूँ। तो बच्चा पार्टी यहाँ पे आइसक्रीम एंजॉय कर रहे हैं और हम खा रहे हैं भाई लेस। ये देखें भैया को, देखें हर कोने में आने भैया मेरे साथ। शाम के टाइम जो है ना वो लोग अपने घरों के बाहर देखें कैसे सफाइयाँ कर रहे हैं गाड़ियों की, और एंजॉय हो रहा है भाई। चेयर रखी हुई हैं घरों के बाहर, इन्होंने पानी वानी डाला हुआ है, और यहाँ पर काफ़ी सारी फैमिली है। अंकल गाड़ी धो रहे हैं और बच्चे जो है ना वो एंजॉय कर रहे हैं। अच्छा, ये ई ब्लॉक की कंडीशन है, हम ई ब्लॉक के अंदर घूम रहे हैं। अभी हम निकलते हैं यहाँ से बाहर। चलो भाई, अब हम कमांडर सिटी से निकल रहे हैं बाहर, और अब दोबारा आएंगे इंशाल्लाह ताला। जब आप लोगों के मजीद कमेंट्स आएंगे तो फिर इंशाल्लाह यहाँ का विजिट करेंगे। ये इनकी मेन बुलेवार्ड की जो है ना वो सड़क है, मेन सड़क जो कहलाती है कमांडर सिटी की, वही है। और यहाँ पर बस स्टॉप 2 से 3 बनाए इन्होंने, और उसके साथ साथ आगे हॉस्पिटल है। अब मैं आप लोगों को हॉस्पिटल थोड़ा सा बाहर से दिखा देता हूँ, क्योंकि कमेंट्स आया था कि साजिद भाई हॉस्पिटल की भी अपडेट दें, तो वो भी अभी आपको निकलते हुए, जहाँ से निकलते वक्त ना, वो भी आपको अपडेट देते हैं। ये सामने स्कूल की बिल्डिंग आ गई कंप्लीट, और इस तरफ जो है ना ये बड़े वाले घर तैयार हो रहे हैं। ये जो है ना ये ग्राउंड +1 है, ये बड़े वाले घर हैं वो तैयार हो रहे हैं यहाँ पर। सामने आप देखें लोगों ने गाड़ियाँ पार्क करी हुई हैं, कपड़े चढ़ाए हुए हैं, तो इसका मतलब है फैमिलीज यहाँ पर सुकून से रह रही हैं। ये इनका मेडिकल सेंटर आ गया, ये अब आपको नज़र आएगा, एम्बुलेंस खड़ी हुई है। ये है भाई इनका कमांडर सिटी का हॉस्पिटल, ये आप देख रहे हैं। अभी इसको मैं ज़रा आपको थोड़ा सा नीचे उतर के दिखा देता हूँ भाई। ये आ गया कमांडर मेडिकल सेंटर, तो ये सामने जो है ना सिक्योरिटी ऑफिस भी है, और इसके पीछे वहाँ पर हॉस्पिटल है सारा। भाई जैसे आप मेन एंट्रेंस से अंदर आते हैं तो ये सामने आ जाता है हेड ऑफिस। हेड ऑफिस के बिल्कुल अपोजिट साइड आप देखेंगे तो ये आ गया इनका हॉस्पिटल, जहाँ पर सिक्योरिटी ऑफिस भी है। अब ये इनका मेन रोड है कमांडर सिटी का, और ये शुरू में कुछ मॉडल्स बेंगलोस हैं, बाकी जितने भी हैं ना ये सब सेल आउट हुए हैं, इनमें फैमिलीज़ रह रही हैं। और इसी तरह हम आगे चले जाएंगे तो वो सामने स्कूल आ गया, स्कूल के बाद ई ब्लॉक, और ये सारे मैंने आपको विजिट कराए। और जब ये लाइन बिल्कुल एंड चली जाएगी तो वहाँ पर आपको घर कमेटी और वो घर जो है ना लो कॉस्ट वाले, वो प्रोजेक्ट वहाँ पर आ जाता है सारा। और इस तरफ जो है ना यहाँ पर ग्राउंड वगैरह बना हुआ है, जहाँ पर शाम में बच्चे फुटबॉल वगैरह खेलते हैं, स्विमिंग पूल बना हुआ है। तो अभी हम यहाँ से एग्जिट लेंगे और व्लॉग को एंड करेंगे। तो अब यहाँ से हम अपना विजिटिंग कार्ड लेते हैं वापस। खुला हुआ है, यहाँ पे गाड़ी की डिग्गी चेक होती है, उसके बाद हम यहाँ से ये काम बहुत अच्छा है जो ये गाड़ी की डिग्गी चेक करते हैं, और बगैर विजिटिंग कार्ड, बगैर आपके NIC देखे बगैर कोई आपको अंदर अलाउ नहीं करते। ये चीज़ अच्छी है, होनी चाहिए। ये वो रास्ता आ गया जहाँ से आप एंटर हुए थे। अगर आप यहाँ से ऊपर आते हैं तो डायरेक्ट मोटरवे पे आ जाते हैं, तो हम यहाँ से हैदराबाद से आते हुए यहाँ से एंटर हुए थे।